latest happenings in Bollywood, movies, social media, fashion, style, glamour, basically everything. This is Planet Bollywood. मैं हूँ रिशिता. And this is me, Gunjan Saini. और शो में आगे बढ़ने से पहले, let's take a look at the headlines. Big B ने abuse करने वालों को दिया जवाब. क्या मलाइका अर्जुन officially करेंगे अपने relationship को accept? अनुष्का को उनकी फिल्म प्रमोट करने में विराट करेंगे help. मेगा स्टार अमिताभ बच्चन फील्स रियली हर्ट क्योंकि उन पर एलिगेशंस लगे हैं अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ना निभाने की. क्या है पूरी स्टोरी, चलिए जानते हैं. बिग बी ने खुलकर खुद को मिलने वाले हेट्रेड और अब्यूज पर की है बात. बिग बी का कहना है कि उनके सोशल वर्क्स और डोनेशन के बावजूद उन्हें सबसे ज्यादा टारगेट किया जाता है और पहली बार बिग बी ने अपने डोनेशन और सोशल वर्क को लेकर बात किया है और लोगों को बताने की कोशिश की है कि वो किस तरह अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा रहे हैं. I don't know whether this is the right platform to talk about it. I hate, you know, talking about the charities that I do. But well, now that you've asked, I'm going to say it. I've been always bothered reading about the farmer suicides. And many years ago, I was shooting for a film in Vizag, and I read the paper and farmers that owed 20,000, 30,000, 15,000 rupees to the bank for committing suicide. I felt that was terrible. I came back, I contacted some people, we got hold of 40, 50 families whose loans were within this range, and I paid that money and we saved them from committing suicide. I did that again in Vidarbha a couple of years back because there was similar kind of suicide. We were able to save 50 families. I was able to pay back. What has recently also disturbed me are the lives that our soldiers are losing at the frontiers. And a few months back, I wanted to do something for जो भी शहीद हो गए हैं उनके परिवारों के लिए. And now, just yesterday, we've been able to identify 44 families. This list I got from the government. And we have prepared 112 drafts to the value of a crore rupees to take care of 44 families. There is a system in the government that 60% of the amount you pay has to go to the wife, 20% to the father, 20% to the mother. In case either of them are deceased, then the percentage goes up. So like this, we have divided 60, 20, 20 to 44 families, जो कि परिवार जिनके शहीद हो गए हैं उनको वो पैसा चला जाएगा. किसानों के लिए फिर मैंने प्रयत्न किया है और अबाउट 1.25 crores I'm paying to 200 farmer families. These farmers, I didn't want to go to the government because, I just don't feel like talking about it. But we went to my bank, which is the Bank of India, and we got a list of all the farmer loans, and there were 200 farmer loans, and that's what I'm paying off. So these are some of the things that I keep doing other than or some of the other campaigns that I'm involved in. वैसे रुशिता, अगर देखा जाए तो ये उनमें से एक ऐसा सवाल है जो हमें से हर कोई अपने आप से पूछता है. I mean, जब भी आप किसी के लिए कुछ करना चाहते हैं, whenever you want to be a part of a charity, I mean, you always have to think twice कि या तो आप इसके बारे में बात कीजिए क्योंकि other people can be inspired by the fact that you are doing so much, या फिर आप इसे छुपा के रखें because the old age adage says कि अगर आप एक हाथ से दें तो दूसरे हाथ को भी पता नहीं चलना चाहिए. एंड आई थिंक समवेयर वाइल्ड सेलिब्रिटीज आर ऑल्सो वॉकिंग दैट थिन लाइन वेयर दे से कि वो कितना कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कब कहाँ किसके लिए हो रहा है, एंड दे गेट इन द न्यूज़ फॉर इट, एंड लोगों से उनको काफ़ी वाहवाही भी मिलती है. बट वॉट दे ट्राइंग टू अल्टीमेटली डू इज सेट एन एग्जाम्पल कि अगर हम ऐसा करेंगे वी कैन बी द इन्फ्लुएंसर्स जिसकी वजह से हमारे फैंस भी यही करेंगे. लेकिन वहीं पर आई थिंक समबडी लाइक बिग बी ऑल्सो बिलीव्ड इन अ वे कि अगर मुझे सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी निभानी है तो मैं निभाऊंगा और चुपचाप करूंगा. लेकिन उसके बाद जब उनको क्वेश्चन किया गया, इट डिड टर्न आउट टू बी अ हर्टफुल इंसिडेंट.
ऑफ कोर्स एंड नॉट जस्ट दैट यू नो ये यहाँ पर ही खत्म नहीं हुआ. जब इसके बाद यू नो बच्चन साहब ने सोचा ठीक है अब मुझसे पूछा गया है तो मैं बता ही देता हूँ. सो दिस इज वेयर द लिस्ट जस्ट स्टार्टेड एंड आई एम प्रीटी श्योर इन ऑल दीज इयर्स दैट ही इज वर्कड इन द इंडस्ट्री उन्होंने सिर्फ एक बार नहीं बल्कि कई बार कॉन्ट्रीब्यूशन दिए होंगे. सो ही वेरी वेल ओपनली वेंट अप एंड सेड 295 फार्मर्स लोन्स जो हैं वो मैंने चुकाए हैं, 1 करोड़ प्लस रुपीज मैंने उनको दिए हैं जो देश के लिए शहीद हुए हैं, मैंने अपने इतने सारे कपड़े इतनी फैमिलीज को दिए हैं, 80 जैकेट्स दिए हैं, 40 यू नो पेयर ऑफ शूज़ दिए हैं और मैं गिनाता जाता हूँ. आप लिखिए लिस्ट बनाइए और बताइए इफ इट्स इनफ और इट्स नॉट इनफ. आई मीन व्हाट बेटर आंसर कैन समवन गिव टू समथिंग लाइक दिस. Absolutely. And with that, Big B definitely made a point ki there are certain lines that we need to draw and this should be drawn because we just heard somebody who is the superstar of a country. Virat Kohli karne wale hain Anushka ki movie Sui Dhaga ko promote. Kab, kahan, kaise? Let's find out. Anushka Varun starrer film Sui Dhaga ke promotions ke liye banayi gayi special strategy. अनुष्का वरुण को मिलेगा एक पॉपुलर स्टार का सपोर्ट. सोर्सेज के अकॉर्डिंग हमें ये पता चला है कि अनुष्का को फिल्म के प्रमोशन में उनके हबी विराट कोहली का भी साथ मिलने वाला है. अब फिल्म के मेकर्स ने एक इंटरेस्टिंग प्रमोशनल स्ट्रेटजी डिजाइन की है जिसके तहत एक यूनिक चैलेंज सुई धागा के भी स्टार्स देंगे अपने इंडस्ट्री फ्रेंड्स को. बताया जा रहा है कि इस चैलेंज को विराट भी एक्सेप्ट करेंगे और फिल्म को प्रमोट करते हुए वो नजर आएंगे. वेल, विराट कोहली भले ही क्रिकेट टीम के कैप्टन क्यों ना हो लेकिन अपनी वाइफ अनुष्का के साथ टीम अप करके वो हमेशा कुछ ना कुछ जरूर करते रहते हैं. एंड राइट नाउ ही इज डूइंग समथिंग वेरी स्पेशल एंड वेरी स्पेक्टेकुलर फॉर अनुष्का मूवी सुई धागा. I know, it's really fabulous कि ये जो स्टार जोड़ी है इस पर इन कैश काफ़ी ब्रांड्स ने किया है, इस पर इन कैश काफ़ी टी वी सीज ने किया है. नाउ दे बोथ आर कमिंग टुगेदर टू हेल्प ईच अदर. आई मीन सुई धागा को जिस तरह से प्रमोट किया जा रहा है, वरुण एंड अनुष्का आर गोइंग ऑल आउट टॉकिंग अबाउट द मूवी. द फैक्ट दैट इट हैज़ अ वेरी इंट्रिंसिक क्वालिटी अबाउट द कंट्री, द फैक्ट दैट ये वीवर्स के बारे में बात है, द फैक्ट दैट हम ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के बारे में बात कर रहे हैं, सो इट हैज़ अ बिगर रोल टू प्ले हियर. एंड Virat Kohli to come here and participate in this competition which is specifically designed to promote jo Sui Dhaga ka main central idea hai, I think it's pretty heartwarming to see. Of course, you know, made in India ka jo tag hai wo saath mein movie ko diya hua hai and jo promotional strategy jiske bare mein hum baat kar rahe hain jo social media par all over hogi jisme bahut sare Bollywood celebrities involve honge, I'm pretty sure kuch na kuch cricketers bhi iske saath apne naam ko jod hi lenge. But ye exactly kya hone wala hai, is this a कॉम्पिटिशन कि आपको इतने से टाइम में ये करके दिखाना है या आपको स्टिच करके दिखाना है, बिकॉज यू नो कीपिंग द थीम अप विद सुई धागा, ये क्या होगा कैसे होगा अभी तक इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है. सो विराट एंड अनुष्का नॉट ओनली आर वेरी स्मार्ट इन देयर प्रमोशनल स्ट्रेटजीज, ये ऑडियंस को किस तरह एंगेज रखना है, क्यूरियोसिटी बढ़ानी है, किस तरह इंटरेस्ट बनाए रखना है, इसमें भी दोनों माहिर से होते जा रहे हैं. एब्सोल्युटली, इट्स वंडरफुल टू वॉच जब सेलिब्रिटीज एक्चुअली फन चैलेंजेस करते हैं एंड इट कैन एक्चुअली ट्रिकल डाउन टू सम real changes. I mean, we remember Padman jab movie aa rahi thi, right. And everybody was actually posing with the pads and everything and everybody thought ki yaar kitna frivolous idea hai to talk about it, but then that same frivolous idea because it was spoken by and through a lot of Bollywood actors, it actually had some substantial efforts. I mean, of course the substantial efforts also came from the NGOs and the people jo actually iske piche kaam kar rahe the, but I think the voice creating that bringing it the main forum of the Bollywood actors created helped them in the same cause and uski wajah se hi aaj sanitary pads par jo tax hai us par use hatane ki baat aa chuki hai. I mean, there's a proper law that's getting passed, there are a lot of small scale industries that are coming out with better solutions, and that's why I feel that while Varun, Anushka and Virat will come together and create this big promotional activity around this, there's some real time effort, there's some real time change also that we can see. वेल रिशिता, ये अनकन्वेंशनल बॉलीवुड कपल जिसकी डेटिंग की खबरें बहुत सालों से आ रही हैं, वो फाइनली शायद अब पब्लिकली एक्सेप्ट करेगा दैट दे आर डेटिंग. लेट्स फाइंड आउट हु दे आर. एक्ट्रेस मलाइका अरोरा और अर्जुन कपूर को रिसेंटली एक साथ एक फैशन इवेंट पर स्पॉट किया गया था और उसके बाद से ही इनके बीच बढ़ती नजदीकियों की बातें फिर से होने लगी थी. और अब एक रिपोर्ट में एक करीबी के हवाले से कहा गया है
Malaika is no longer keen to hide her proximity to Arjun. When she was with Arbaaz, the Khan family, especially Salman, made their disapproval very clear. But now that she has broken away from Arbaaz, she sees no reason to be coy about her closeness to Arjun. Besides, Arbaaz is also seeing someone else now. साथ है ऐसा लगता है अर्जुन मलाइका जल्दी अपने रिश्ते को ऑफिशियल कर सकते हैं। Well, talking about this hot but alleged couple, काफी सालों से ऐसा सुनने में आता था कि अर्जुन और मलाइका के बीच कुछ चल रहा है, something is brewing. In fact, जब मलाइका का सेपरेशन हुआ था अपने हस्बैंड अरबाज के साथ, तो काफी लोगों ने कहा था कि अर्जुन ही वो वजह है जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ है. But now both of them are just trying to come out clean और वो openly अपने प्यार का इजहार एक दूसरे से कर रहे हैं, वो भी मीडिया के सामने. Absolutely. Whether it's showing up at the Lakme Fashion Week, sitting there, I mean, Janhvi, Khushi, the whole Kapoor khandan was right there when Arjun was also very casually sitting right next to Malaika. I mean, in logo ke apne flings rahe hain. I think jab aap ek marriage, ek bade relationship se nikalte hain, you take your own time to commit to somebody, to finally say ki acha main isme se nikal kar dusre mein jaane ko taiyar hu. But I think Malaika and Arjun have kind of tiptoed around each other for the longest time, and now is the time for them to say ki yaar, if we have our shares of other flings, it's time to probably come back and say ki we've been together for so long. I mean, this is one relationship that is costing them a lot. I mean, bhale wo Salman Khan family se unko outcast kiya jaye, Arjun Kapoor ko, who was actually somebody jisko Salman Khan ne launch kiya tha. I mean, he's always said that Salman has been a big influence that I'm in the industry today. So, getting a cold shoulder from him is also somewhere Arjun Kapoor had to put that on the line for this relationship. Of course, and why not now? Because dekhiye, Arbaaz to apni life mein move on kar hi chuke, even he is dating Georgia. So I think this is around the perfect time, because Malaika has also gone through her share of sorrows, her share of heartbreak, and if Arjun and her are together, तो अब इसको बताने में, खुलकर बताने में किसी के सामने कोई ऑब्जेक्शन या एतराज तो है नहीं. एंड ऑल्सो आई थिंक, या यू वर राइट व्हेन यू सेड कि दे हैव टिपटोड अराउंड इट. तो मेरे ख्याल से एक मैच्योरिटी जब आने लगती है रिलेशनशिप में, तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट यही होता है कि सब लोग सबके सामने इस बात को रख देते हैं दैट येस वी आर टुगेदर. एंड आई थिंक सबसे अच्छा काम ये हुआ है इन इस पूरे के पूरे जहाँ पर स्पेक्यूलेशन चलते रहते थे, रूमर्स आते रहते थे कि कभी ये दोनों मिल रहे हैं, मलाइका एंड अर्जुन, कभी अमृता के घर पर मिल रहे हैं, चोरी छुपे मिल रहे हैं, एक दूसरे से नजरें चुराकर यहां वहां मीडिया इवेंट्स पर भी चले जाते थे. नाउ ये सारी चीजें, जो रूमर्स, स्पेक्यूलेशंस जो हैं, वो बंद हो चुकी हैं. नाउ दे आर जस्ट कमिंग आउट टुगेदर, होल्डिंग हैंड्स विद ईच अदर, गोइंग टू कैफेज, हैविंग अ लिटिल फन इन देयर लाइव्स. आई थिंक व्हाट इज आल्सो हेल्पिंग देम राइट नाउ इज बिकॉज समवेयर उन लोगों की रिलेशनशिप को काफी लाइटली लिया जा रहा था बिकॉज ऑफ द एज डिफरेंस फैक्ट दैट अर्जुन कपूर वाज लाइक ऑलमोस्ट अ डेकेड यंगर टू हिम. एंड आई थिंक आफ्टर प्रियंका एंड निक, दिस सीन इज दैट बोलने वाले बोलेंगे लेकिन आपको जो करना है, व्हाट यू बिलीव इन, आई मीन लव डस ट्रांसेंड एज एंड एवरीथिंग एल्स दैट वी काइंड ऑफ put in the way of it. So all the best for you too, because stick around and show us how to make it work. मेहर जैसी ऐसी सेपरेशन के बाद लगता है अर्जुन रामपाल भी मूव ऑन कर चुके हैं अपनी लाइफ में, बिकॉज ही वाज स्पॉटेड विद अ स्पेशल फ्रेंड. चलिए जानते हैं इसके बारे में. एक्टर अर्जुन रामपाल अपनी वाइफ मेहर जैसिया से हुए सेपरेशन के बाद मूव ऑन कर चुके हैं, और रिसेंटली अर्जुन को स्पॉट किया गया एक साउथ अफ्रीकन मॉडल एंड फ्रेंड गैब्रिएला डेमेट्रियाडेस के साथ. कहा जा रहा है कि आजकल गैब्रिएला डेमेट्रियाडेस के साथ अर्जुन काफी टाइम स्पेंड कर रहे हैं और ये दोनों अच्छे दोस्त बन गए हैं. So, वैसे कहा जा रहा था कि अर्जुन रामपाल वाज द रीजन द फैक्ट दैट सुजैन खान एंड ऋतिक रोशन्स मैरिज हैड टू स्प्लिट अप. उसके बाद उन दोनों की मैरिज, आई मीन मेहर जैसिया एंड अर्जुन रामपाल की मैरिज को इंस्टेंटली फर्क तो नहीं पड़ा, बट इवेंचुअली इट ऑल्सो गेव अप. दे ऑल्सो हैड टू पार्ट वेज. लॉट ऑफ रूमर्स केम आउट कि कौन किसकी शादी में बीच में आया, बट देन वॉज नेवर कन्फर्म्ड. एंड आफ्टर सो, आफ्टर द नॉट सो एमिकेबल स्प्लिट बिटवीन मेहर एंड अर्जुन, अर्जुन बिकेम प्रीटी बिटर अबाउट नेवर बींग ओपन अबाउट वो किंग को डेट कर रहे हैं, किसको पब्लिकली देखना चाहते हैं. एंड हाउ इज ही रियली कोपिंग अप विद हिज ब्रेकअप? ही वाज द वन हु नेवर वांटेड टू ओपन अप अबाउट इट, एंड नाउ दैट वी सी हिम विद अ स्पेशल फ्रेंड, इट डज से अ लॉट.
Of course, well, eyebrows are raised, questions are being asked. You know, सब जानना चाहते हैं कि अर्जुन के साथ ये जो गैब्रियला है, इनका क्या रिश्ता है? Speculations हैं, rumors हैं अभी कि ये शायद एक दूसरे को date कर रहे हैं. But you never actually know, they could actually turn out to be friends. But giving Arjun's state of mind, you know, he's actually, I'm pretty sure, you know, 98 में जिनकी शादी हुई, 2018 में जाकर divorce हुआ, तो ये एक बहुत ही लंबा span होता है. So it emotionally really scars you. It really leaves a very, deep mark inside. Relationship को लेकर इतना आसान नहीं होता है कि एकदम से आप move on कर लो, especially जब आपके बच्चे भी involved होते हैं. So obviously, we also should draw a line and give him some privacy and wait until ये सामने से हमें अपने बारे में, Gabriella के बारे में, इन दोनों की equation के बारे में क्या कहना चाहते हैं? Absolutely. And what's also interesting to know for the people who do not know, Gabriella was first, 5-7 saal pehle she had moved to Mumbai. She started her own business of this jewelry designer wear stuff, jahan par ye kafi, she's in this circle as much as anybody else. And she was dating the then vice president of IMG, Ravi Krishnan. Uske baad she was dating Shiv Barman. And so much so that they were engaged. There was this complete fairy tale engagement that was involved. But unfortunately, kuch mahine pehle hi का भी ब्रेकअप हुआ है. सो आई थिंक वेयर शी इज ऑल्सो नर्सिंग हर ब्रोकन हार्ट, अर्जुन रामपाल कुड ऑल्सो बी एट द सेम प्लेस एंड प्रॉब्ली दे कुड जस्ट बी शेयरिंग द ग्रीफ एंड बींग देयर फॉर ईच अदर. वेल, इट डेफिनेटली विल बी इंटरेस्टिंग टू फाइंड दीज टू हार्ट ब्रोकन सोल्स टू फाइंड देयर हैप्पीली एवर आफ्टर इन ईच अदर और समबडी एल्स. दैट टाइम विल टेल. आमिर खान का शो सत्यमेव जयते एक बार फिर देने वाला है आपकी टीवी स्क्रीन्स पर दस्तक. बट व्हेन? लेट्स फाइंड आउट. आमिर खान बहुत जल्द अपने पॉपुलर टीवी शो सत्यमेव जयते के थर्ड सीजन के साथ स्मॉल स्क्रीन पर वापसी कर सकते हैं. कहा जा रहा है कि आमिर और मेकर्स के बीच टॉक्स लास्ट स्टेज पर हैं और अगर सब कुछ ठीक रहा तो ये शो शाहरुख के शो टेड टॉक्स के साथ ही स्क्रीन पर दिख सकता है. भाई, जब दो खान्स ऑलरेडी स्मॉल स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं, हाउ द थर्ड खान बी अवे फ्रॉम इट? आई मीन, शाहरुख एंड सलमान आर ऑलरेडी देयर विद देयर रनिंग शोज एंड दिस टाइम आमिर इज कमिंग बैक और जो छोटी मोटी टक्कर नहीं देंगे. आई मीन, हिज शो इज डेफिनेटली ऑन अ डिफरेंट लीग ऑल टुगेदर. सत्यमेव जयते, आई मीन, इट हैज़ बीन वन ऑफ द मोस्ट फेवरेट शोज एवर, जिसने जितना सोशल चेंज क्रिएट किया है उतना ही हेल्दी डिस्कशन स्टार्ट किया है. आई मीन, दिस इज अ वे वेयर इंडियन टेलीविजन इज हेडिंग टू. आई मीन, क्रिएटिंग मोर पॉजिटिव सॉर्ट ऑफ शोज, creating like a social change, and I think that's the kind of TV that we are moving ahead to, and it's a welcome change again. Of course it is. Well, Gunjan, firstly, जब इसका पहला सीजन आया था, लोगों की एक्सपेक्टेशन क्या थी वो नहीं जानते थे कि आमिर एग्जैक्टली अपने शो में क्या लाने वाले हैं. एंड एज सून एज द फर्स्ट एपिसोड है, ऐसा कोई भी एपिसोड नहीं रहा है जहाँ पर आमिर ने किसी के दिल को नहीं छुआ. बिकॉज नॉट जस्ट उनकी पर्सनल प्रॉब्लम्स के बारे में बल्कि ऑन अ बिगर नोट, यू नो, सोशल अवेयरनेस को लेकर ये शो हमेशा ही आता है. 2012 में जब ये पहली बार आया था, इट वॉज ओनली फॉर 15 एपिसोड्स, एंड उसके बाद शायद उन्होंने सोचा नहीं होगा कि इतना ग्रैंड रिस्पॉन्स मिलेगा, विच इज वाई इसका सेकेंड सीजन फिर आया, विच वॉज लेटर डिवाइडेड इंटू टू. बट अब थर्ड सीजन को लेकर ना ही सिर्फ ऑडियंस बल्कि आमिर भी इसको लेकर बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हैं, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ, तो वैसे भी वो हमेशा काम करते ही हैं. एंड सबसे हट के बात जो होती है आमिर की, वो ये है कि वो बिना रिसर्च के कोई भी काम नहीं करते हैं. एब्सोल्युटली, देयर इज अ लॉट ऑफ रिसर्च दैट गोज इनटू दिस शो आल्सो. एंड अनलाइक शाहरुख खान, आई मीन, व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट सोशल इश्यूज, जब आप कोई पॉजिटिव मैसेज देना चाहते हैं, इट्स वेरी वेरी ईजी फॉर दैट सब्जेक्ट और दैट फॉर्मेट ऑफ द शो कि वो फॉल फ्लैट कर जाए. आई मीन, हो सकता है कभी कभी इट डजंट वर्क, स्पेशली समथिंग लाइक टेड टॉक्स दैट डिडंट वर्क आउट. लाइक, इट वर्क सो ब्रिलियंटली ऑन इंटरनेट मीडियम, लेकिन जब उसको सेम चैनल पर लॉन्च किया गया, द टीआरपीज कुडंट हेल्प इट आउट. एंड वहीं पर जब आमिर खान का एक ऐसा शो जो मैसेज भी देता है, प्लस एज अ फॉर्मैट, इट वर्क सो ब्रिलियंटली, बिकॉज आई थिंक द वे ही टेल्स हिज स्टोरी, द फैक्ट दैट हाउ ग्रेटली इट्स प्रोड्यूस्ड एंड हाउ द रियल स्टोरीज कम टुगेदर एंड द फैक्ट दैट ही हैज इट्स पर्सनल, he takes care of the little details, and I think that sets apart the show. To add to that, ek aur bahut zyada jo special kaam Aamir karte hain, unki team bhi karti hai, is that ki jahan par kai baar aisa hota hai ki ek show mein log aaye, unhone apni baat kahi, unhone apni takleef bayan ki, uske baad baat wahi khatam ho jati hai. But with Aamir this is very different, because wo uske baad bhi follow through karte hain. When he was talking about the farmer's suffering, unhone us story ko sirf wahi tak nahi chhod diya ki audience tak baat pahunch
ली है तो अब मेरा काम हो गया है. ही फॉलोड थ्रू. इनफैक्ट सम टाइम बैक विद आलिया भट्ट वो कई जगहों पर गए, यू नो, उनकी पानी फाउंडेशन के बारे में बात करें. सो ही इज स्टिल वर्किंग ऑन द मैसेज दैट ही कम्स, यू नो, कम्स टू स्प्रेड थ्रू हिज शो. Absolutely. So, brilliant show with Aamir Khan coming back and we couldn't be any less excited about this. Plan Bollywood mein ab waqt hai ek chote se break ka. Don't go anywhere. We'll be right back. Well, it's time for Style Today and let's see what our B-Town stars wore and stepped out today and gave us our fashion goals. Starting with Katrina Kaif. Well, she was seen in a black shirt and black blazer with grey oversized trouser having sporty striped details on side with black sneakers and of course the color chashma. Black round sunnies with it. Next on the list is Pariniti Chopra, who was wearing indigo wide leg jeans with black camisole, tribal wrap and hexagon shaped sunglasses. Well, I have to say that I was not at all impressed with the lack of creativity or newness in this look, Shraddha. She wore this diamond print maxi dress with the keyhole neck. The waist tie with the golden hoops didn't do much for her. Raheem, Deepika Padukone, who can even make a boring pair of joggers look hot couture. She was wearing the black jogger pants with zip details on the side with black tank. She paired it with the white sneakers, sunglasses, the black quilted back and the watch with the stacked bracelets. Just did it fine for her. Well, Deepika ki baat ho rahi hai, to Ranveer ko kaise chhod dein? Next on the list is Ranveer Singh. The Simba actor was wearing black basketball t-shirt, black jeans ripped on the knees, black Adidas sneakers, red glasses and a sports headband. Well, he continues to be eccentric. Wahi Raveena Tandon with the short hair in the fresh new hair color and the ease of her look makes you fall in love with this must girl all over again. In her white tee with the blue ribbed jeans, the off-white cape with embroidered pandas, brown slip-ons and the round sunglasses is the exact airport look that you want. Next is Kareena Kapoor Khan. She's wearing a really cool colorful striped t-shirt which she has teamed up with tight black leggings, well black sneakers and sunglasses. Pretty basic and not really a good combination for me. And let's not forget Shweta Nanda is on the list too. Black t-shirt, houndsuit pants, denim jacket and Converse shoes is what she is wearing. Well, not to forget, these looks are definitely difficult to ace every day. While our stars keep doing their best, Zoom and Myntra would like to give them a big thumbs up. और ये थी इस हफ्ते की सारी बड़ी बॉलीवुड न्यूज. हम लेकर आएंगे मोर गॉसिप ओनली फॉर यू नेक्स्ट वीक राइट हियर ऑन प्लैनेट बॉलीवुड. दिस इज मी गुंजन सैनी साइनिंग ऑफ एंड दिस इज मी रुशिता. सी यू नेक्स्ट वीक ऑन प्लैनेट बॉलीवुड. कीप वॉचिंग ज़ूम स्टाइल्ड बाय मिंत्रा.